आज हम लेके आए स्टील चैन का एंगल ग्राइंडर, फुल हैवी, फुल रफ एंड टफ यूज करने का। चलो चेक करेंगे। ये है स्टील चैन का ग्राइंडर। स्टील चैन बोले तो भरोसे का पट्टी। ये कंपनी जो बोलती है वो बोलती है कि ये पूरा मशीन वाटरप्रूफ है। आइए हम इसको आज चेक करेंगे क्या वास्तव में ये वाटरप्रूफ है कि नहीं। चलो चेक करेंगे। इसके साथ ये है वारंटी कार्ड है, कार्बन ब्रश है, सेफ्टी है। ये है मशीन। चलो स्विच लगा के चेक करेंगे। चलो हम इसको चालू करके चेक करेंगे क्या ये वास्तव में इतना हैवी है कि नहीं। एकदम स्मूथ।